सो ये क्यूब है और अब हम इसकी फर्स्ट लाइन जमाएंगे। और ये वीडियो मैं जश के लिए बना रहा हूँ। जश, अब तुमको ये देखना है कि यहाँ पे अपने को सबसे पहले जमाना है एक वाइट कलर, राइट। सो अब ये वाइट कलर जमाने के लिए हम क्या करेंगे कि ये जो प्लस है ये हम बनाने की कोशिश करेंगे, राइट। तो अब जहाँ भी ये जो डबल कलर वाले जो एज पीस हैं, ये एज पीस हमको यहाँ पे वाइट कलर के लाने हैं। तो एक ये रहा, सिंपली इसको ऊपर कर दिया, ये एक पीस आ गया। यहाँ पे एक भी नहीं है, यहाँ पे नहीं है, यहाँ पे नहीं। तो ये यहाँ पर अगर है तो हमको इसको इन्वर्ट करना है। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, हम इसको ये साइड में लेते हैं, ये इधर आ गया, इधर आ गया, यहाँ से हम इसको इधर कर देंगे, राइट। ये दो आ गए। अब ये है, ये ऊपर अगर आएगा मैं इसको करूँगा तो ये बिगड़ जाएगा, तो मैं इसको सिंपली साइड में कर देता हूँ, ये ऊपर आ गया। तो आई हैव 3 पीसेस अभी यहाँ पे आ गए। अब एक चौथा बचा है, तो उसको ढूंढ लो कहाँ पर है। लगता है इसमें 3 ही है। चौथा पीस ये नीचे है, तो ये तो सिंपल है। तो यहाँ से मैं इसको नीचे करके ऊपर ले आता हूँ, राइट। तो अब ये मेरा प्लस का साइन बन गया है। लेकिन अब फर्स्ट लाइन जमाने के लिए मुझे क्या करना है, ये कलर भी जो है ये ऑरेंज चाहिए, इसको सेंटर से मैच होना है, इसको भी मैच होना है, इसको भी मैच होना है, इसको भी मैच होना है, राइट। तो अब हम सिंपली क्या करेंगे, हम ये पहले ग्रीन वाला लेते हैं, ये हम इसको सीधे ले जाएंगे नीचे, नीचे आ गए। अब यहाँ से हम इसको ग्रीन के साथ में मैच कर देंगे और इसको शिफ्ट कर देंगे ऊपर, राइट। तो ये मैच हो गया। अब ये जो नीचे ऑरेंज आ गया है, इसको भी हम ऑरेंज से मैच कर देंगे और यहाँ से इसको ऊपर कर देंगे, राइट। तो हमारा ये मैच हो गया, ये मैच हो गया। अब ये बचा है ब्लू कलर, तो इसको भी हम यहाँ से नीचे लेके जाएंगे, ये यहाँ आ गया, और इसको यहाँ लाके इस ब्लू से मैच कर देंगे, राइट। तो ये मैच कर दिया। अब ये आ गया। अब ये रेड नीचे आ गया, तो इस रेड को हम रेड से अलाइन कर देंगे, ये हो गया। और इसको भी हम ऊपर कर देंगे, राइट। तो अभी हमारा प्लस साइन बन गया, करस्पॉन्डिंग एजेस हमारी सेंटर से मैच हो गई, करेक्ट। अब ये कॉर्नर पीस, अब ये कॉर्नर पीस कैसे जमाएंगे, तो ये सिंपल तरीका है इसका। हम पहले कोई कॉर्नर पीस ढूंढ लेते हैं। तो जैसे ये है कॉर्नर पीस, इसमें 3 कलर होते हैं। तो वाइट एक है, इसका मतलब वाइट तो यहाँ आना ही है। साथ में ये जो 2 कलर हैं, ये इसके करस्पॉन्डिंग सेंटर जैसे होना चाहिए, करेक्ट। तो हम क्या करते हैं, अब क्यूब को उल्टा होल्ड करेंगे, राइट। तो अब हमारा जो टारगेट पोर्शन है वो नीचे चला गया और ऊपर आ गया। अब हम इसको चेक करेंगे कि ये पीस क्या है। तो ये पीस जैसे है, इसमें रेड और ब्लू है और वाइट तो हमको चाहिए ही चाहिए, राइट। तो अब पहले हम रेड ब्लू ये सेंटर में मैच कर लिया और ये वाइट यहाँ, राइट। तो एक करेक्ट पोजीशन है इसकी। अब इसको रोटेट होकर यहाँ पे आना है। हमको सिंपली करना है आर डैश यू डैश, आर यू आर डैश यू डैश, आर यू आर डैश यू डैश, राइट। तो ये कॉर्नर हमारा जम गया। अब ये कौन सा है, ब्लू ऑरेंज। तो ये ब्लू ऑरेंज, तो पहले हम इसको पोजीशन करेंगे यहाँ पे, राइट। हम फिर से वापस वही एल्गोरिथम, आर यू आर डैश यू डैश, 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 आर यू आर डैश यू डैश। ये भी जम गया। अब ये कलर आता है, ये है ग्रीन और ऑरेंज। तो ये ग्रीन और ये ऑरेंज, और ये बराबर से इसके सेंटर में, क्योंकि इस पीस को यहाँ आना है, राइट। आर यू आर डैश यू डैश, कॉर्नर पीस यहाँ आ गया, आर यू आर डैश यू डैश, वापस ऊपर आ गया रोटेट होके, आर यू आर डैश यू डैश, सही नहीं है, यहाँ पे आ गया, यू आर डैश यू डैश, यहाँ आ गया रोटेट हो गया, यू आर डैश यू डैश। अब ये प्रॉपर आ गया, राइट। अभी तीसरा पीस जो लास्ट पीस है वो यहीं पर है, तो हम इसको क्या करेंगे, आर यू आर डैश यू डैश, तो ये ऊपर आ गया। फिर से आर यू आर डैश यू डैश, आर यू आर डैश यू डैश, आर यू आर डैश यू डैश, राइट। सो दिस वे हमारा जो फर्स्ट लेयर है वो हो गया है, ठीक है। समझ गए जश? ओके, बाय बाय।